अगर आप फ्रंट लोड फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन खरीदना चाहते हैं और आप हाई रेट की वजह से नहीं खरीद पा रहे लेकिन आपका बजट कम है तो इस वीडियो में कुछ बेहतरीन फ्रंट लोड फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के बारे में बताऊंगी जो आपके बजट में होगा। तो हेलो फ्रेंड्स, ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स के चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में 20,000 तक के रेंज में आने वाले कुछ बेहतरीन फ्रंट लोड फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के बारे में बात करूंगी, साथ में उस वॉशिंग मशीन के फीचर्स के बारे में भी बताऊंगी। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। वीडियो पसंद आने पर उसे लाइक और शेयर भी कर दीजिए। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सबसे पहले मैं आपको सैमसंग की वॉशिंग मशीन रिकमेंड करूंगी। जैसा कि आप सभी को पता है, सैमसंग वर्ल्ड के बेस्ट ब्रांड में से एक है। ये वॉशिंग मशीन इन्वर्टर 5 स्टार फुल्ली ऑटोमेटिक फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन है। इस वॉशिंग मशीन की कैपेसिटी 6 kg है। इस वॉशिंग मशीन की मैक्सिमम रोटेशनल स्पीड 1000 RPM है। ये वॉशिंग मशीन डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी पर बना हुआ है। इसमें आपको हाइजीन स्टीम मिल जाता है। इस वॉशिंग मशीन में आपको डायमंड रंग मिल जाता है जिससे कपड़े बहुत अच्छे से साफ हो जाते हैं। डायमंड रंग की डिजाइन बहुत ही अच्छे से बनाई गई है जो कपड़े की बहुत अच्छे से क्लियर करती है और कपड़े सॉफ्ट रहते हैं। इस वॉशिंग मशीन में सेरेमिक हीटर लगा होता है जो पानी को गर्म करता है। अगर कपड़े धोने के लिए गर्म पानी की आवश्यकता होती है तो इस हीटर से पानी ऑटोमेटिक गर्म हो जाता है। अगर कपड़े बहुत ज्यादा गंदे हैं, आप कपड़े को ज्यादा देर तक धोना चाहते हैं तो इसमें आपको डेली एंड फीचर मिल जाता है जिसकी सहायता से आप अपने कपड़े को चाहे जितनी बार चाहे उतनी बार धो सकते हैं। बच्चों की एक्टिविटी से सेफ रखने के लिए इसमें चाइल्ड लॉक फीचर मिल जाता है जिसकी सहायता से आप पैनल के बटन को डिसेबल कर सकते हैं। चाइल्ड लॉक फीचर इनेबल हो जाने के बाद पैनल के बटन को प्रेस करने पर वॉशिंग मशीन में कोई भी एक्टिविटी नहीं होगी। अगर आप अपने डेली लाइफ में बहुत बिजी हैं तो इसमें आपको क्विक वॉश प्रोग्राम मिल जाता है जिसकी सहायता से आप अपने कपड़े को 15 मिनट में धुल सकते हैं, जैसे कॉटन फैब्रिक, डेलिकेट वुलन फैब्रिक। इस वॉशिंग मशीन में आपको स्पेशल फीचर मिल जाता है एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग पुल सेटर, स्पिन टाइमर, मैजिक फिल्टर। फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन में इको डस्ट क्लीन टेक्नोलॉजी होती है जिसकी सहायता से आप अपने वॉशिंग मशीन को क्लीन कर सकते हैं, वो भी बिना किसी केमिकल का। इको डस्ट क्लीन कैसे किया जाता है, अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को अभी देख सकते हैं। उस वीडियो में मैंने बताया है कि इको डस्ट क्लीन कैसे किया जाता है। इस वॉशिंग मशीन के साथ आपको 3 इयर्स की प्रोडक्ट का वारंटी और 10 इयर्स की मोटर का वारंटी मिल जाती है। ये वॉशिंग मशीन आपको अराउंड 20,000 में पड़ जाएगा। इस वॉशिंग मशीन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है। आप वहां पर वॉशिंग मशीन की डिटेल्स को चेक कर सकते हैं और वॉशिंग मशीन परचेज भी कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं आपको LG की वॉशिंग मशीन रिकमेंड करूँ जो कि बहुत ही बेहतरीन है। ये वॉशिंग मशीन इन्वर्टर फुल्ली ऑटोमेटिक फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन है। इस वॉशिंग मशीन की कैपेसिटी 6 kg है। इस वॉशिंग मशीन की मैक्सिमम रोटेशनल स्पीड 1000 RPM है। इस वॉशिंग मशीन में 10 वॉश प्रोग्राम है। ये वॉशिंग मशीन 5 स्टार रेटिंग का है। इसमें 6 मोशन कंट्रोल टेक्नोलॉजी है जो कि ड्रम को मल्टीपल डायरेक्शन में घुमाती है और कपड़े सेलेक्टेड प्रोग्राम के हिसाब से क्लीन हो जाते हैं। इस वॉशिंग मशीन में इन्वर्टर डायरेक्ट ड्राइव फीचर्स है जिससे कि वॉशिंग मशीन में नॉइज वाइब्रेशन नहीं आती है और वियर टियर की भी प्रॉब्लम नहीं आती है। इसमें वाटर हीटिंग फीचर्स होता है जो कि पानी को 60 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करता है और कपड़े में लगे दाग अच्छे से साफ हो जाते हैं। इस वॉशिंग मशीन में आपको स्टेनलेस स्टील ड्रम मिल जाता है जिससे कि बैक्टीरिया नहीं आती है और वॉशिंग मशीन लंबे समय तक चलता है। इसमें आपको ऑटोमेटिक टब फीचर्स मिल जाता है जिससे कि आप अपने टब को ऑटोमेटिक क्लीन कर सकते हैं। इस वॉशिंग मशीन का टच पैनल फुल्ली वाटर प्रूफ है जिससे कि आप अपने गीले हाथों को बिना सुखाए ही टच पैनल यूज कर सकते हैं। इस वॉशिंग मशीन में आपको चाइल्ड लॉक फीचर मिल जाता है जिससे कि पैनल की सेटिंग सेफ रहती है। अगर मशीन साइकिल के दौरान अचानक लाइट कट जाए तो इसमें आपको ऑटो रिस्टार्ट फीचर मिल जाता है जिससे कि आप एग्जैक्टली अपने मशीन साइकिल को वहीं से स्टार्ट कर सकते हैं जहां से मशीन साइकिल स्टॉप हुआ था। इस वॉशिंग मशीन में अगर कोई एरर आ जाए तो आप थिंक यू ऐप की वजह से 86 एरर को सॉल्व कर सकते हैं, वो भी तुरंत सॉल्व कर सकते हैं। इस वॉशिंग मशीन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, आप वहां से इसके डिटेल्स को चेक कर सकते हैं और परचेज भी कर सकते हैं। इस वॉशिंग मशीन पर आपको 2 इयर्स की प्रोडक्ट पर वारंटी और 10 इयर्स की मोटर पर वारंटी मिल जाती है। ये वॉशिंग मशीन आपको अराउंड 22,000 के पड़ जाएगा। नेक्स्ट मैं आपको IFC की 5 स्टार फुल्ली ऑटोमेटिक फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन रिकमेंड करूंगी। इस वॉशिंग मशीन की कैपेसिटी 6 kg है। इसकी मैक्सिमम रोटेशनल स्पीड 800 RPM है। इसमें 8 वॉश प्रोग्राम है। इस वॉशिंग मशीन में एक्वा एनर्जी फीचर मिल जाता है जो कि हार्ड वाटर या खारे पानी को सॉफ्ट वाटर में चेंज कर देता है जिससे कपड़े अच्छे से सॉफ्ट रहते हैं और अच्छे से साफ भी हो जाते हैं।
इसमें आपको एंटी एलर्जन फीचर मिल जाता है, जिससे कपड़े वॉश होने के बाद बिल्कुल फ्रेश रहते हैं। ये वॉशिंग मशीन बॉल टेक्नोलॉजी पर बना हुआ है, जिससे कि डिटर्जेंट वेस्ट नहीं होते और डिटर्जेंट कपड़े में अच्छे से घुल जाते हैं। इसमें आपको लॉन्ड्री एड ऑप्शन मिल जाता है, जिससे कि आप साइकिल के दौरान आप सेलेक्टर से पॉज करके आप एक्स्ट्रा कपड़े को भी ऐड कर सकते हैं। इस वॉशिंग मशीन में आपको क्रैडल वॉश फीचर मिल जाता है, जो कि वॉशिंग मशीन कपड़े को अच्छे से संजो के रखता है। इसका ड्रम क्रिसेंट मून की तरह बनाया गया है। इसमें आपको चाइल्ड लॉक फीचर मिल जाता है, हॉट वॉश फीचर भी मिल जाता है और आपको टब क्लीन फीचर भी मिल जाता है। इस वॉशिंग मशीन की डिजाइनिंग जिम क्लॉथ को वॉश करने के लिए बिल्कुल अच्छे से बनाई गई है। ये वॉशिंग मशीन आपको अराउंड 21,000 में पड़ जाएगा। इस वॉशिंग मशीन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, आप वहां से इसके चेक कर सकते हैं, इसके डिटेल्स को चेक कर सकते हैं और इसको परचेज भी कर सकते हैं। इस वॉशिंग मशीन के साथ आपको 4 इयर्स ऑन कंप्रेहेंसिव सुपर पर वारंटी और 10 इयर्स स्पेयर पार्ट्स प्रोडक्ट्स पर वारंटी मिल जाती है। नेक्स्ट मैं आपको बॉस की फुल्ली ऑटोमेटिक फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन रिकमेंड करूंगी। इस वॉशिंग मशीन की कैपेसिटी 6 kg है। इसकी मैक्सिमम रोटेशनल स्पीड 800 RPM है। इसमें आपको एलर्जी प्लस प्रोग्राम मिल जाता है, जो कि आपके कपड़े को 60 डिग्री सेल्सियस पर वॉश करके कपड़े को जर्म फ्री रखता है। इस वॉशिंग मशीन में आपको एक्सप्रेस वॉश फीचर मिल जाता है, जिससे कि आप अपने कपड़े को 60 मिनट में वॉश करके आप अपना काफी समय को सेव कर सकते हैं। इसमें आपको सुपर 15x30 प्रोग्राम मिल जाता है, जिससे कि आप अपने कपड़े को और भी कम समय में वॉश कर सकते हैं। इस वॉशिंग मशीन की डिजाइनिंग एंटी वाइब्रेशन डिजाइन दी गई हुई है, जिससे कि ये वॉशिंग मशीन बिल्कुल नॉइज या वाइब्रेशन भी नहीं करता है। इस वॉशिंग मशीन का ड्रम वैरियो ड्रम में दी गई है। इसका टच पैनल बिल्कुल वाटरप्रूफ है, जिससे कि आप अपने गीले हाथों से भी टच पैनल को यूज कर सकते हैं। इस वॉशिंग मशीन में आपको प्री वॉश फीचर मिल जाता है। इस वॉशिंग मशीन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, आप वहाँ पे इसके डिटेल्स को चेक कर सकते हैं और परचेज भी कर सकते हैं। सो आई होप इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ आ गया होगा कि हमें कौन सी वॉशिंग मशीन को परचेज करना है। प्रोडक्ट्स रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। बाय बाय फ्रेंड्स।